हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और न्यू एक वीडियो के अंदर। आज तो ट्रैक्टर लेकर बाहर जाना है। जो ट्रॉली में इस बार भी धूल भरवानी है और किसी के खेत में डाल ली है। जल्दी से चलते हैं, एक बार ट्रैक्टर की लुक चेक करो। अब चलते हैं ट्रैक्टर लेकर। स्टार्ट करते हैं अब। ट्रैक्टर लेकर मैं लोकेशन पर पहुंच चुका हूं, लेकिन अभी बुलडोजर ही नहीं आया। इतनी मिट्टी भरने की है और दूसरे के खेत में से थोड़ी भरने की है।